कला में तफ़
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوْعَدُونَ صدق اللہ العظیم. وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ خَيْرُ الْعَمَلِ مَا دَاوَمَ عَلَيْهِ صَاحِبُهُ أو كما قال عليه الصلاة والسلام وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم. بزرگو اور دوستو، ابھی نعت شریف سے پہلے ہم
ہمارے حضرت قاری صاحب نے بہترین تلاوت فرمائی قرآن کریم کی ہمیں قدر کرنی چاہیے. اس کی تلاوت کو نہایت غور سے سننا چاہیے. قرائے کرام کا اکرام کرنا چاہیے اور قرآن کریم کی عظمت ہمارے دلوں میں ہونی چاہیے اور خود بھی تلاوت کا جذبہ ہمارے اندر ہونا چاہیے. تو پہلے ذہن میں کچھ اور مضمون تھے کہ یہ مضمون پر گفتگو کریں گے وہ مضمون پر گفتگو کریں گے, لیکن جب حضرت قاری صاحب نے استقامت والی آیت پڑھی تو اللہ نے دل میں بات یہ ڈالی کہ اسی پر گفتگو کی جائے. ہمارے شیخ الشیخ حضرت شاہ غلام حبیب صاحب رحمت اللہ علیہ بہترین قاری قرآن تھے اور وہ بہترین قرآن کریم پڑھنے والوں کے ساتھ بڑی محبت کا معاملہ کرتے. ان کی تراویح بھی 2.5-3 گھنٹے کے اندر ختم ہوتی تھی, نہایت سکون سے اور اطمینان کے ساتھ قرآن کریم سننے کا مزاج رکھتے تھے, قرآن کریم کا حق ادا کیے تھے. تو ان کا عام طور پر مزاج یہ تھا کہ ان کے بیان سے پہلے جو قاری قرآن کریم تلاوت کرتا حضرت اسی پہ بیان کرتے. ابھی جو آیت تلاوت ہوئی اس میں بڑے اہم اہم مضامین آئے, سب مضامین کا احاطہ تو بڑا مشکل ہے, لیکن جہاں سے شروع کیا تھا وہاں سے ہم شروع کریں گے. ایک ہے کسی کام کا کرنا, جیسے کسی کو کہا تھا یہ کام کر دو اس نے کر دیا, یہ کرنا ہو یہ عارضی چیز ہے, کام کہا گیا کر دیا گیا یہ عارضی چیز ہے. اور ایک یہ ہے کہ ایک معین کام دیا گیا اور یوں کہا کہ اس کو جم کر کرو. تو کرنا اور جم کر کرنا دونوں میں فرق ہے. جم کر کرنا جیسے قرآن کریم میں نماز پڑھنے کو نہیں کر رہے, بلکہ نماز کو قائم کرنے کے لیے کہا گیا ہے, کوئی چیز کو اسٹیبلش کرنا اور قائم کرنا محنت کا کام ہے, وہ محنت طلب کام ہے. کسی چیز کو جم کر کرنا, ایک جھونپڑا قائم کرنا رات دن کے اندر جھونپڑا قائم ہو جائے گا, ایک بلڈنگ اسٹیبلش کرنا 1 سال 2 سال 3 سال لگے گی تو وہ مضبوط ہوگی گرے گی. اس طرح سے استقامت کہتے ہیں جم کر کام کرنا. نماز پڑھنے کے لیے کہا تو نماز ایسی پڑھی جائے گی کہ سنتوں کا آداب کا اس میں خیال رکھا جائے گا, وقت کی رعایت کی جائے گی اور 5 وقت جو نمازیں دی گئی ہیں ان کو پر وقت جو ہے وہ بجا لایا جائے گا, پرفارم کیا جائے گا.
ऐसा करना शरीयत को पसंद है। हम लोग क्या करते हैं, कभी नमाज पढ़ ली, कभी छोड़ दी, कभी तिलावत कर ली, कभी छोड़ दी, कभी वजीफा पढ़ लिया, कभी छोड़ दिया। मौलाना जुल्फिकार साहब नक्शबंदी दामत बरकातहू अलिया फरमाते हैं कि हमारे सिलसिले में एक मुरीद था, उसको वजाइफ के अंदर एक बात यह बताई थी कि रोजाना एक पारा पढ़ना है कुरान करीम का। तो उसने पढ़ना शुरू किया तो 22 साल गुजर गए, एक दिन का नागा नहीं हुआ। इसको इस्तेकामत कहते हैं। उलमा ने लिखा कि इस्तेकामत दर हकीकत नाम है जिस मौके पर और जिस महल में आप हैं वहां शरीयत मुकद्दसा उस वक्त क्या तकाजा कर रही है, उस तकाजे को पूरा करने का नाम इस्तेकामत है। मसलन किसी के यहां इंतकाल हो गया, अब क्या करना है, तो शरीयत मुकद्दसा ने काम बताए, वावैला मत मचाओ, शोर मत मचाओ, मातम मत करो, आहो फगान मत करो, आंसू बहाना है तो बहाओ। सबसे बड़ी बात यह है कि सब्र और तहम्मुल के साथ काम लो, ये वक्त का तकाजा है। अगर कोई इस पर चल रहा है तो कहेंगे कि ये जमा हुआ मुसलमान है। सहाबे किराम जमे हुए मुसलमान थे। यहां पुलिस ले जाती है, उससे पहले जो गुनाहगार बात करता है उसकी जबान और होती है, लेकिन दो चार पांच डंडे पड़ते हैं तो फिर उसकी बात बदल जाती है, फिर वो सब बोल देता है कि क्या किया था क्या नहीं किया था, सब बोल देता है, पहले कुछ और बोल रहा था जबान बदल गई। अब सहाबा का हाल देखो, बिलाल को मारा उससे पहले भी कहा ला इलाहा इल्लल्लाह और मार खा के भी कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, मार से पहले भी कहते थे अहद और मार खाने के बाद भी कहते हैं अहद, एक है तो एक है, अल्लाह एक है, तो मारो तो भी अल्लाह एक है, ना मारो तो भी अल्लाह एक है, तो टुकड़े कर दो तो भी अल्लाह एक, हालत नहीं बदलेगी ईमानी। तो आदमी का ईमान पर जमना इस्तेकामत, जम के काम करना। सुबह में नींद उठने नहीं देती, लेकिन उठना, तबीयत को माइल करना, घसीटना और मस्जिद में लाके खड़ा करना, इस पर कितना बड़ा अजर और कितना बड़ा सवाब लिखा। क्यों बड़ा सवाब देते हैं? बड़ा सवाब इसलिए देते हैं कि बड़ा मुजाहदा लेते हैं। जितनी मेहनत करेगा उसके मुताबिक अल्लाह देंगे, तालिबे इल्म जितना मुताला करेगा अल्लाह उसको इतना इल्म देगा। मेरे वालिद साहब ने एक वाकया सुना, पहले जमाने में भाई मदरसों में खाने वाने का निजाम नहीं होता था, सरकार का एक मदरसा दारे अरकम में था, मक्का मुकर्रमा पहला मदरसा है, लेकिन फिर सरकार ने 13 साल मशक्कतें और मुजाहदे उठाने के बाद अपना डेरा यहां से उठाया तो मदरसा मुंतकिल होकर मस्जिद नबवी में चला गया, और सुफा जो है चबूतरा वहां मदरसा कायम हुआ। ये दूसरा मदरसा है दुनिया इस्लाम का, दूसरा मदरसा। वहां क्या था, न खाना न पीना,
जो बिचारे असहाबे सुफा थे उनके पास वाजिबी भर लिबास भी थे और बेहोशी हो जाती थी हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु को कई कई दिन तक खाना नहीं मिलता था। फिर एक अल्लाह के बंदे को कुछ बात समझ में आई और तलबा कितने होते थे सहाबा कितने होते थे 313, 400, 500 तक अदद गए हैं। ये सब भूखे प्यासे क्या कर रहे हैं इल्म हासिल कर रहे हैं। इल्म के लिए भूखे रहना पड़ता है प्यासे रहना पड़ता है मुजाहदा करना पड़ता है मेहनत करनी पड़ती है तो इल्म आता है। इल्म की मिन्नत समाजत करो तो इल्म आएगा इल्म के होके रह जाओ तो इल्म आएगा असातिज़ा का अदब करोगे तो इल्म आएगा किताबों का अदब करोगे तो इल्म आएगा। एक आदमी ने सूखे भूखे खजूर का खोशा लाकर सुफा में लटका दिया तो सहाबा किराम उसमें से झाड़ झाड़ के कभी एक खजूर खा लिया कभी दो खजूर खा लिया पानी पी लिया खाना खत्म हो गया। आज मेरे अजीजों मदरसों में शानदार नाश्ता शानदार खाना शानदार रात का डिनर तमाम चीजें मिलती है सिर्फ आपको अच्छा इल्म हासिल करना है और जम के करना पड़ेगा। सरसरी किताब दे दिया तो नहीं चलेगा आप ही कुतुब का मुताला किया करो तो इल्म और इस्तेदाद दोनों बढ़ेगी। हुजूर ने फरमाया बड़ा अच्छा काम किया किसी ने मेरे तलबा के लिए खजूर का खोशा लगा दी। ये बात सुनी थी मदीने में जो अंसार थे उनके बागात थे और बागात के अंदर खजूर खूब होते थे खजूर के बड़े खोशे होते हैं और एक खोशे के अंदर कई सौ खजूरें होती। तो वह अंसारी सहाबी ने सुना तो अच्छा खजूरों का खोशा हुजूर ने फरमाया था काश अच्छी खजूरों का खोशा मेरे तलबा के लिए लगाया होता क्या सवाब मिलता उसको। तो अच्छे खजूर के खोशे आने लगे और सहाबा उसमें से खाते थे असहाबे सुफा और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास 24 घंटे डेरा डालकर पड़े रहते थे। ये डेरा डालने का नतीजा ये था ये इस्तेकामत का नतीजा था कि हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु को 2 साल के अंदर 5374 रिवायतें याद हुई। मेहनत करो दोस्तों जमे रहो हालात आएंगे लेकिन हालात में जमना ये बड़ी चीज है। मेरे वाली साहब फरमाते हैं कि वो अजमेर में मदरसे के अंदर तालिबे इल्म जो था वो पठान था और आपको बैठा हुआ है किताब लेके रो रहा है। मेरे वाली साहब फरमाया कि मैं तस्बीह बेचकर देर से आया देखा कि वो मस्जिद में रो रहा है। क्यों रो रहा है भाई फरमाया सबक समझ में नहीं आया एक बज गया है सो जा खाना खाया तूने कहा खाना मेरे लिए जायज नहीं। क्यों खाना इसलिए जायज नहीं कि मुझे सबक याद नहीं। उम्मत को जवाब देना अल्लाह को भी जवाब देना उस्ताद को भी जवाब देना और हालत यह है कि मुझे सबक याद नहीं है तो मैं खाना कैसे खाऊं तो नहीं खाऊंगा। मेरे वालिद साहब ने उसको सबक समझाया सबक समझाने के बाद खुश हो गया और रात को उसने खाया कहा खाना मुझे अच्छा लगेगा और मैं खाना खाने का हकदार हूं अब खाना खाऊंगा अब आराम करो। बड़ी मेहनतें की अर्ज कर रहा था कि
خباب ابن عرق رضی اللہ تعالی عنہ, خباب ابن عرق رضی اللہ تعالی عنہ غلام تھے ایک یہودن, اور لوہار تھے, حتی لوہے کے ہتھیار بناتے تھے. تو تلواریں بنانے کے ماہر تھے, بہترین تلواریں بناتے تھے. تو تلواریں بنانے کا آرڈر ملا عاصم بن وائل کی طرف سے. یہ مشرقین مکہ میں جو بڑے بڑے سرداب قسم کے لوگ تھے ان میں سے ایک تھا عاصم بن وائل. بعض حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مشرقین مکہ سخت قسم کے دشمن تھے. یہ دشمنوں کے بیچ میں اللہ تعالیٰ نے حفاظت فرما کر 13 سال میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چلایا, اور 13 سال میں مٹھی بھر صحابہ کرام کے اوپر جو ستم ڈھایا ہے مشرقین مکہ نے, دوسرا ہوتا تو کم سے کم چھوڑ گیا ہوتا, لیکن یہ دین اسلام کی سچائی اور حقانیت ہے کہ اتنی مار کھا کے جمے رہے, بڑے جم کر جو ہے دین کے اوپر مارے کھاتے رہے. حضور نے کہا کہ کھاؤ مار, مقابلہ نہیں کرنا ہے. کیا صحابہ کرام نے مقابلے کی طاقت نہیں تھی؟ درخواست کی تھی, ریکویسٹ کی تھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں کہ ہم چاروں طرف سے پیٹے جا رہے ہیں, مارے جا رہے ہیں, تو اتنا نہیں ہو سکتا حضور کو ہم لوگ تھوڑا ڈیفینڈ کریں, تھوڑا ان کی مار کا جواب دیں. اللہ نے اتنی طاقت تو ہم کو دی ہے کہ ہم ڈیفینس کر سکتے, تو ہم کو اتنا چانس ملے. منع کر دیا اللہ, فرمایا ابھی تم کو دین پر جمنے کے لیے اور دین کو پورے عالم میں پھیلانے کے لیے دو کام کرنا ہے. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ قِيلَ لَهُمْ كُفُّوا أَيْدِيَكُمْ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ. ابھی اپنے ہاتھوں کو روک کر رکھو, ابھی ہاتھ دشمن پہ نہیں اٹھانا ہے, اللہ کے سامنے اٹھانا ہے. اللہ کے دربار میں ہاتھ اٹھانے کی اجازت ہے, دشمن پہ ہاتھ اٹھانے کی اجازت نہیں. پھر کیا کریں؟ اور فرمایا ہتھیار چلانے کے بجائے نمازیں پڑھو, نماز میں لگائے, اور اللہ نے تم کو مال دیا ہے تو مال دین کے پھیلانے میں اللہ کے دین کے لیے خرچ کرو. دو کام کرو تو یہ دین پنپے گا, یہ دشمنیاں ختم ہوگی, یہ اللہ تعالیٰ کی مدد جو ہے تمہارے ساتھ آئے گی. لیکن ابھی تمہیں یہ بات سمجھ میں نہیں آتی, اب جتنا کہتے ہیں اتنا آدمی اللہ جتنا کہے اتنا کرتا جائے, اللہ کامیابی دے. لیکن ہم لوگ اپنی عقلیں لڑاتے ہیں, اپنی عقلیں چلاتے ہیں اور اللہ کے قرآن پہ عمل نہیں کرتے, تو من مانی کرتے ہیں تو نقصان اٹھاتے ہیں, رب مانی کریں گے تو فائدہ اٹھائیں گے. اللہ چاہا کام کریں گے, جم کر کریں گے, استقامت کے ساتھ کریں گے تو اللہ کی نصرت کے دہاڑے آئیں گے. دیکھو ایک بات بتاؤ, مشرقین مکہ دین کے, قرآن کے, حضور کے سخت دشمن تھے. یہ دشمنی کے الفاظ میں اس کو بیان کرنا مشکل ہے. تاریخ بولتی ہے, کتابیں کہتی ہیں کہ کیا دشواریاں تھیں, ہم لوگ سوچ بھی نہیں سکتے, چیخ پڑیں گے, ایسی تکلیف, ایسی تکلیف ہے صاحب ہے کہ ہم نے اٹھائی. ہو
وہ مشرکین مکہ ان کا کہنا یہ تھا کہ تمہاری کتاب کا بھی ہم انکار کرتے ہیں, تمہارا بھی انکار کرتے ہیں, تمہارے دین کا بھی انکار کرتے ہیں, اور تم کہتے ہو کہ نبی کی بات جو نہیں مانتا اس کے اوپر اللہ کی طرف سے عذاب آتا ہے. تو ہم جو ہے 10 سال سے نہیں مان رہے ہیں, 11 سال سے نہیں مان رہے ہیں, تو کہاں ہے عذاب؟ ایک بات مفسرین نے لکھی کہ جب آدمی کسی کا دشمن ہو جاتا ہے تو حسد کے اندر اتنا آگے بڑھتا ہے کہ خود کا نقصان کر ڈالتا ہے, نسلوں کا بھی نقصان کر ڈالتا ہے, اپنی نسلوں کا نقصان کر ڈالتا ہے. حسد اتنی خطرناک چیز ہے, مقصود کو کچھ نہیں ہوتا. جس کے ساتھ حسد کیا جاتا ہے اس کو کچھ نہیں ہوتا, وہ تو اپنی جگہ محفوظ رہتا ہے. حضور کا حسد پورے مکے کے بڑے بڑے لیڈران کر رہے تھے, لیکن حضور کا بات بھی کا نہیں کر سکے. 13 سال تک حضور کے بیچ میں تھے, بات بھی کا نہیں کر سکے. اس سے نتیجہ نکالا کہ جو بیچارہ محسود ہے, روایت ہے کہ نہیں معلوم نہیں, لیکن یہ الفاظ ہے, ذو نعمت محسود. حسد کس کے ساتھ کیا جاتا ہے؟ جس کے پاس خزانہ ہو اس کے ساتھ حسد کیا جاتا ہے. ایک بھوکا بالکل فقیر پھٹے پھٹے کپڑے والا وہ میرے پاس آیا تھا کہ میں نے تعویذ آپ کو, میں نے کہا کیوں؟ کہ میں نے باتھروم کر رہے میں کہتا ہے 6 منہ کے باتھروم کرو, تاری اندر پائے کہیں پلے نہیں, میں تو باتھروم کروانا. کوئی مالدار ہو, امیر ہو, کروڑ پتی ہو, بلڈنگیں ہو, جائیدادیں ہو, اس کو کچھ کرے تو سمجھ میں بھی آ گئی, نہ لگانے کو, نہ نیٹنے کو, نہ نہانے کو, نہ نچوڑنے کو, اس کو کیا وہ کرنے کا؟ اتنے ضد پر تھے, اتنے حسد پر تھے, یوں کہتے ہیں کہ تم عذاب لاؤ جلدی. کب لاؤ گے عذاب؟ کب سے کہتے ہو کہ عذاب آئے گا, عذاب آئے گا؟ حضور نے فرمایا کہ یہ بات طے ہے کہ دین حق کی مخالفت کرنے والوں پر عذاب آتا ہے. یہ تاریخ مکے والوں کو دیکھنا ہو تو لوط کی بستی کو دیکھو, قوم عاد کو دیکھو, قوم ثمود کو دیکھو, قوم مدین کو دیکھو, یہ تمام کی حالتیں اور ان کے مکانات کے کھنڈرات تمہارے سامنے عذاب کی تاریخ دور ہے. پھر بھی نہیں مانتے تو سنو, عذاب کیوں نہیں آتا؟ عذاب اس لیے نہیں آتا, قرآن کریم کا بیان, عذاب مکے میں 13 سال سے کیوں نہیں آتا؟ مکے میں میرا محبوب رہتا ہے, اس لیے عذاب نہیں آتا. میرے محبوب کی وجہ سے عذاب رکا ہوا ہے, تمہارا کوئی گوال نہیں. اور میرے محبوب کے متوالے مکے میں رہتے ہیں, وہ تو بے گناہ اور معصوم ہیں, اور جب عذاب آتا ہے تو عذاب کی پکڑ میں اچھے بھی آ جاتے ہیں, عام بھی آ جاتے ہیں, اور متقی بھی آ جاتے ہیں, اور گنہگار بھی آ جاتے ہیں. میں ان کو بچا کے نکال لوں گا, پھر تم کو عذاب دوں گا. جب تک میرا محبوب اور صحابہ کو وہاں سے کھینچ کر محفوظ جگہ میں نکالوں گا نہیں, وہاں تک عذاب نہیں آئے. اور وہ کب عذاب آیا؟ بدر میں آیا. عذاب کب آیا؟ بدر میں آیا. صحابہ وہ جو کمزور تھے, ایمان لے آئے تھے لیکن بول نہیں سکتے تھے, وہ مشرکین کے لشکر کے ساتھ آئے, اور مسلمانوں کے ساتھ جتنے قسمت میں تھا جا کر مل گئے, اللہ نے ان کو بچا لیا. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کروا کے مدینے پہنچا دیا. اب کہا کہ تم جو عذاب مانگتے تھے نا, وہ دینے کا وقت آیا, تو میں جو کام کرتا ہوں, اللہ جو کام کرتے ہیں وہ حکمت کے ساتھ کرتے ہیں. آج مارے جا رہے ہیں, پیچھے جا رہے ہیں,
लेकिन एक दिन आएगा कि अल्लाह की नुसरत आएगी, लेकिन अल्लाह की नुसरत के आने के लिए अल्लाह के अहकाम का पूरा होना जरूरी है। तब अल्लाह ताला के अहकाम पर जब चलना शुरू करेंगे तो अल्लाह की मदद आना शुरू होगी। और कौन से टाइम पे मदद आ जाएगी हमको ख्याल भी नहीं होगा। सहाबा को ये ख्याल भी नहीं था कि यूं अजाब देंगे। अजाब ऐसा दिया कि 70 बड़े बड़े सरदार तो मारे गए और 70 कैद हो गए। कितना बड़ा अजाब आया। ये सब वही लोग थे जो मक्के में अजाब मांगते थे। मक्के में अजाब नहीं दिया, नबी को निकाल लिया, अपने चहीतों को निकाल लिया, फिर अजाब लाए। मैं अर्ज कर रहा था कि काम जमकर करना। खब्बाब इब्ने अरब ने तय कर लिया कि ठीक है तुझे तलवारें बना के दूंगा, तलवारें बना के देना तय। उसके दौरान आका की दावत पहुंची। अब ये किस्मत की बात है, दावत तो पूरी दुनिया को पहुंच रही। मानता कौन है जिनकी किस्मत में लिखा है? जिनको अल्लाह हिदायत देना चाहते हैं उनके दिल और दिमाग के अंदर बात उतर जाती है। इतने में सरकार की दावत आई। खब्बाब इब्ने अरद ने सुनी, हिदायत का मिलना अकलमंदी पे मौकूफ है। हिदायत का मिलना अकलमंदी पे मौकूफ है। हिदायत का मिलना ताकतों पे मौकूफ है। हिदायतों का मिलना दौलतों पे मौकूफ नहीं। हिदायतों का मिलना प्रॉपर्टियों पर मौकूफ नहीं। हिदायतों का मिलना जवानी पे मौकूफ नहीं। हिदायत का मिलना बुढ़ापे पे मौकूफ नहीं। हिदायत का मिलना अल्लाह की तौफीक से हो। अल्लाह अपनी तौफीक से जिसे चाहते हैं हिदायत दे देते हैं। हिदायत का मिलना तकरीर पे भी मौकूफ नहीं, तकदीर पे मौकूफ है। तकदीर पे अल्लाह हिदायत के फैसले फरमाता। अबू जहल जो है इसका असल लकब था अबुल हकम। अबुल हकम का माना जो मामला बूछवाड़े वाला होता था, जो किसी से हल नहीं होता था, वो इसके पास लाते थे मिनटों में। वो जो गिरा लगी हुई है वो गिरा को खोल देता था, मामला सॉल्व कर देता। सॉल्यूशन, सॉल्यूशन ऑफ एवरी प्रॉब्लम वो है इसके पास, अबुल हकम। कोई मसला उलझा लेकर उसको बोला। और जब बदनाम करने का कोई मौका देगा मौलवी को लो, हो जाएगा बदनाम मिनटों में। बेचारा इसकी किस्मत में ये लिखा। एक मरतबा पहले जमाने में शादियां होती थी तो बैंड वाले आते थे, छठी होती थी, खतना होती थी तो बैंड बजाते थे, खुशियां मनाते थे, बकरे जबा करते थे, ओरस होता था, वो संदर होता था तो गाने वाले आते थे, बैंड वाले आते थे, कव्वाली वाले आते थे। तो कव्वाली वाले और मौलवियों का मुबाहसा हुआ, सबसे खुशनसीब कौन है? कव्वालों ने कहा सबसे खुशनसीब हम लोग हैं। बच्चा पैदा हुआ तो लोग हमको बुलाते हैं, खुशी का मौका है। शादी हो रही है हमको बुलाते हैं, पीर साहब का उरस हो रहा है हमको बुलाते हैं, छट्टी करवा रहे हैं हमको बुलाते हैं। जितने खुशी के मौके हैं सब हमको बुलाते हैं, जितने गम के मौके हैं उसमें मौलवियों को बुलाते हैं। कोई मान रहा है क्या मौलवी को बोला कलमा पढ़ो, जनाजे को कफन देने का दफन करने का को बोलो, जनाजे की नमाज पढ़ाने के उसमें भी लेट हो गया तो मुसीबत नहीं। अल्लाह ताला ने ईमान वालों को और मौलवियों को और उलमा को गोरमा का सहारा बनाया है, जरूरतमंद
जरूरतमंदों की और गरीबों की जब जब जरूरतें पेश आती है तो कौन काम आता है? उलमा काम आते हैं। सैलाब आया तो उलमा काम आए, जलजला आया तो उलमा काम आए, हालात आए तो उलमा काम आए, आपस का इख्तिलाफ हो गया तो उलमा काम आए, गम के मौके आए तो दुआ के लिए बुलाए गए। तो खुश नसीब है अल्लाह ताला ने आपकी निस्बत में वो चीजें रखी है कि दुखों के दुख का सहारा बनो, ऐसा अल्लाह ताला ने तो उसे काम दिया। इल्म को कम मत समझो, ये बहुत बड़ी नियामत है जो अल्लाह ताला ने किस्मत वालों को अल्लाह इल्म दे देते। रदीना किस्मत अल जब्बारी फीना लना इल्म वली जोगा अच्छी बात कही कि हम हमारे परवरदिगार की तकसीम पर राजी हैं कि अल्लाह ताला ने एक वो तबका रखा जिसके पास माल दौलत की कमी नहीं और हमको अल्लाह ताला ने इल्म पर राजी कर लिया, हमको अल्लाह की ये तकसीम मंजूर है। तो अर्ज कर रहा था हिदायत आ गई खब्बाब इब्ने अरत रजी अल्लाह ताला अन्हो के घर पर दस्तक देती हुई ईमान ले आए, इधर तलवारें बनाई जा रही है तैयार हो गई, पता चला के ईमान ले आया है, तलवार लेकर गया खब्बाब और जाकर दरवाजे पर दस्तक दिया इब्ने वाइल के, लो भाई तुम्हारी तलवारें तैयार है। उसने तलवारें रखी और कहा कल तुम्हारी मजदूरी तुम्हारा मेहनताना ले जाना। दूसरे दिन गए नहीं दिया, तीसरे दिन गए नहीं दिया, अपने मामलात को दुरुस्त करो, नमाजें दुरुस्त हैं हमारी, कुरान दुरुस्त है हमारा, मामलात दुरुस्त करो, मामलात असल दीन है दोस्तों, अपने मामलात को दुरुस्त करना। चार आने के मामले के लिए अगर एक रुपया आपको खर्च करना पड़े और दीन का मामला दुरुस्त हो जाए तो कर लो, एक हजार रुपया किसी हक वाले को देने के लिए दस हजार रुपये का खर्चा करना पड़े तुमको कर डालो, लेकिन अल्लाह ताला की यहां का मामला दुरुस्त कर लो। इस बिना पर के चार आने की वक्त में खुदा के यहां तुम्हारी 700 नमाजें मकबूल ले लें। इसलिए मामला को दुरुस्त करना बहुत जरूरी है, नमाजें अपनी जगह है जरूरी, इबादतें अपनी जगह जरूरी है, लेकिन मामलात की दुरुस्तगी अपनी जगह जरूरी है, मामलात असले दीन है। नहीं दिया पैसा। चौथे दिन कहा कि पैसा क्यों नहीं देता, कर तुमने दीन कबूल किया है? कर जी अल्हम्दुलिल्लाह किया है। मार पड़ेगी वो पता है? पता है। तू मारेगा मुझे पता है? पता है। फिर भी नहीं मानता? नहीं मानूंगा। काम तू क्या मानता है? काम मानता ये हूं कि अल्लाह एक है और नबी अल्लाह के पैगंबर आखिरी बनकर, एक बात याद रखना, जो कुफ्र की बहुत सी किस्में हैं उनमें से एक किस्म यह है कि हुजूर को आखिरी नबी ना मानना। तो हमारे अकीदों के अंदर यह अकीदा होना चाहिए कि ताकदारे मदीना हमारे आखिरी रसूल है और कोई रसूल आने वाला नहीं। तो खब्बाब इब्ने अरत ने कहा मैं आखिरी रसूल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानता हूं और ये दीन आखिरी है और कोई नया दीन नहीं आएगा, तो मार डाल, जब भी बदलने वाले नहीं है। बात का पैसे तू कहता है ना कि मरने के बाद दूसरी जिंदगी आएगी, तो दूसरी जिंदगी में मैं तेरे को पैसे दूंगा, अभी नहीं देता पैसे, दूसरी जिंदगी के अंदर पैसे दूंगा। अब जवाब सुनो, खब्बाब इब्ने अरत रज़ियल्लाहु ताला उन्होंने अजीब वाली बात फरमाई, मत देना पैसे यहां तक कि ये दुनिया मिट जाए, खत्म हो जाए, नई जिंदगी आ जाए, नई दुनिया बस जाए, उस वक्त भी अगर तेरी तमन्ना ये होगी कि मैं
काफिर बन के उठूं तो दूसरी 10 दुनियाएं कायम हो जाएं, लेकिन मैं ईमान वाला उठूंगा। तू कितनी भी तमन्ना कर ले, तेरे पैसे बह भाड़ में, नहीं चाहिए मुझे तेरे पैसे, लेकिन इसकी वजह से ईमान का सौदा नहीं करूंगा। तो असल चीज क्या है? असल चीज इस्तेकामत है। इस्तेकामत के माना काम जमकर करना। हजरत खब्बाब रजी अल्लाह ताला अन्हो की बात सुनी, कैसा जमकर जवाब दिया कि उस पर ठंडा कर दिया। हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कैसा जवाब दिया। हजरत खुबैब रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कैदखाने के अंदर क्या इस्तेकामत का सबूत दिया, क्या अखलाक नबवी का आईना और लोगों के सामने लाकर रखा, क्या मेहनत की है, क्या मुजाहदे किए हैं। हजरत अबू हुरैरा भूखे रहते हैं, लेकिन दीन पर इस्तेकामत। और जमाओं के अंदर किसी किस्म का फर्क नहीं आता। एक और आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्नल्लज़ीना कालू रब्बुनल्लाह استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون। یہ دوسری آیت ہے، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، ہمارا پالنے والا اللہ ہے، ہمارا سرجنہار اللہ ہے، ہمارا کردگار اللہ ہے، ہمارا پیدا کرنے والا اللہ ہے، हमारा मालिक अल्लाह। सुमस्तकामू, फिर इस जुमले पर जम गए, मारे खाई हालात आए। और इस जुमले के कहने के बाद दोस्तों याद रखो कि हालात का आना तय है। हालात अबू जहल पे नहीं आएंगे, हालात अबू लहब पे नहीं आएंगे, हालात ईमान वालों पर आएंगे। आजमाइश है निशाने बंदगाने मोहतरम, जांच होती है उन्हीं की जिन पे होता है करम। जब अल्लाह का करम होता है और अल्लाह ताला अपने खास बंदों को नवाजना चाहते हैं, कहते जन्नत के अंदर बहुत हाई स्टेट देने वाले हैं, आपके अंदर मकाम बताया गया, ये तेरा घर है जन्नत में। अल्लाह मेरे पास अमल तो है नहीं, इबादत तो इतनी है नहीं, तहज्जुद तो इतने है नहीं, वो वहां तक कैसे पहुंचाऊंगा? फरमाया मैं पहुंचाऊंगा। तेरे ऊपर हालात आएंगे, तू सब्र करेगा, तू अल्लाह के बतलाए हुए रास्ते पर जमा रहेगा, जो अकीदे में पुख्ता रहेगा और सब्र करता रहेगा, तो सब्र के जीने से चढ़ाकर तुझे वो जगह अता फरमाऊंगा जहां वलियों को मेहनतों के बाद पहुंचाऊंगा, अल्लाह ताला पहुंचाएंगे। इससे अमल इन्नल्लज़ीन कालू रब्बुनल्लाह थुम्मा इस्तक़ामू फला खौफ़ुन अलैहिम, उनको न बाहर का खौफ है न उनको अंदर का गम है। खौफ बाहर से होता है, गम अंदर होता है, उनको डरने की कोई जरूरत नहीं। लेकिन जब आदमी इस्तेकामत पर आ जाए, बारिश हो रही है जाके रहूंगा मस्जिद में नमाज पढ़ के रहूंगा, सर्दी सख्त हो रही है मैं नमाज पढ़ के रहूंगा, उठ के रहूंगा दीन का गलबा हो रहा है मैं नमाज नहीं छोड़ूंगा, जब इस तरह से दीन पर हम जम जाएंगे तो अल्लाह ताला ने इस्तेकामत वालों के लिए वादे फरमाए। वाकयात बहुत हैं, वक्त भी बहुत है, हम लंबी बात कर सकते हैं। मेरे तलबा अभी तहज्जुद में उठने वाले हैं, फिर मुताला करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, बहुत से तलबा हिफ्ज के लिए कुरान करीम के याद करने के लिए उठेंगे। सबकी रियायत करनी है, बूढ़ों की भी रियायत करनी है, ज़ुआफ़ा की भी रियायत करनी। आज इत्तेफाक से अल्लाह ताला ने ये मास्टर साहब ने बड़ा जोर लगाया था कि भाई मैं यहां नमाज पढ़ता रहा हूं, जब भी मेरा सफर होता है करीब में होता हूं, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये पहले पुरानी मस्जिद थी उसमें भी नमाजें पढ़ता था, अब अल्लाह ताला ने इतनी बेहतरीन और इतनी शानदार, और मुझे खुशी इस बात पर हुई कि जितनी लाइटें आपने लगाई उसको जलाई हुई
नहीं तो आम मतन ऐसा होता है कि लाइटें दिखाने के लिए बहुत लगाते हैं लेकिन जलाते नहीं, अंधेरा रहता है। कितनी जगह मेरे को मस्जिद में कहना पड़ा कि मैं अंधा पर ढूंढा रखे हो, जरा जलाओ लाइट जरा ना ढूंढा रखे ले कि बिल वो आ रहे, बिल वो आ रहे काय का बिल भर लो, इधर अल्लाह का इंतजाम कर दे, इंतजाम तो अल्लाह करेंगे, तो रूम का फिक्र करने की जरूरत। हम अल्हम्दुलिल्लाह एसी में बैठे आज बहुत खुशी हुई, दो नमाजें अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने का यहाँ जो है शहादत हासिल हुई। फिर ये इत्तेफाक की बात है कि हमारे सुलेमान कॉलर साहब तशरीफ लाए हुए थे, वो बीमार थे, उनकी आयादत भी करनी थी, वो भी लगे हाथों, अल्लाह ताला ने आसान कर दिया, उनकी मुलाकात हो गई। दूसरा इत्तेफाक से हमारे दूसरे अजीज साकिर पटेल साहब तशरीफ रखते हैं, ये कैनेडा के हमारे अजीज दोस्त हैं, वहां की मजालिस में हमेशा शामिल होते हैं और शिरकत फरमाते हैं और प्रोग्राम कहीं ना कहीं रहे मेरा उसकी फिक्र फरमाते हैं, अल्लाह ताला उनको भी जजाए खैर अता फरमाए, उनके वालिद साहब का इंतकाल हो तो उनके लिए दुआ फरमाइए कि अल्लाह ताला मरहूम की बेइंतहा मगफिरत फरमाए। अपने वालिद साहब के सिलसिले में ही ये तशरीफ लाए, खिदमत पहले भी करके गए थे, फिर दोबारा खिदमत का अल्लाह ने मौका दिया, मौजूद है, अल्लाह ताला मरहूम की बेइंतहा मगफिरत फरमाए और इनकी खिदमत जलीला को अल्लाह ताला कबूल फरमाए, मस्जिद को आबाद फरमाए, गांव को आबाद फरमाए, इदारा चल रहा है, दारुलूम चल रहा है, उलमा की अल्हम्दुलिल्लाह कसरत है, सब काम कर रहे हैं, अल्लाह ताला सबको जज़ाए खैर अता फरमाए, सबके इल्म में बरकत अता फरमाए। आज आपने प्रोग्राम को कामयाब बनाने में बड़ी मेहनत की, नौजवान अपने नुक्कड़ छोड़कर अल्हम्दुलिल्लाह इस शानदार मस्जिद के अंदर जमा हुए और जमा होकर उन्होंने दीन की बात को जमकर सुना, इस्तेकामत भी गुफ्तगू हो रही थी, उन्होंने इस्तेकामत का सुरूर दे दिया, अल्लाह ताला सबको जज़ाए खैर अता फरमाए, दीन पर इस्तेकामत नसीब फरमाए। और मदर कारी साहब का एक इसरा ये है कि ला इलाहा इल्लल्लाह का जिक्र कर लिया जाए, उसके बाद दुआ। एक शहर के साथ हम लोग जिक्र, जितने हजरत बैठे हैं आराम से बैठे, जो बाहर बैठे हैं वहां भी माइक की आवाज आ रही होगी तो वो वहां आराम से बैठे और जिक्र के अंदर शामिल हो, इंशाल्लाह बहुत फायदा हो। तेरे सिवा माबूदे हकीकी कोई नहीं है, कोई नहीं, तेरे सिवा मसजूदे हकीकी कोई नहीं है, कोई नहीं, तेरे सिवा मकसूदे हकीकी कोई नहीं है, कोई नहीं, अब तो रहे बस दादा में आखिर विरदे जुबान है मेरे इला, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.